बेआईन कप सिरप कारबार को रोकवा नुआ प्लान प्रस्तुत नाइट कोच बस सहित विभिन्न संदिग्ध स्थान में जांच कर एने ड्रग्स इंस्पेक्टर सूचना देते पार्वण पूर्व निशा कारबार रोकवाई पंथा अपना चढ़ाऊ अबकारी विभाग पक्षर स्वतंत्र टीम गठन कर भुवनेश्वर अबकारी थाना अधिकारी सूचना देते गतकाली रवि टॉकीज छकरू बहु परिमाण में कप सिरप जबत होता गिरफ अभियुक्त ठारू एही कारबार पछरे थिबा मास्टर माइंड विषय सूचना मिली गंध हेउनथबारु युवपीढ़ी और संभ्रांत परिवार पिला एहाकु सेवन करुछन्ते। बेआईन कप सिरप कारबार को रोकवा नुआ प्लान प्रस्तुत नाइट कोच बस सहित विभिन्न संदिग्ध स्थान में जांच कर एने ड्रग्स इंस्पेक्टर सूचना देते पार्वण पूर्व निशा कारबार रोकवाई पंथा अपना चढ़ाऊ अबकारी विभाग पक्षर स्वतंत्र टीम गठन कर भुवनेश्वर अबकारी थाना अधिकारी सूचना देते गतकाली रवि टॉकीज छकरू बहु परिमाण में कप सिरप जबत होता गिरफ अभियुक्त ठारू एही कारबार पछरे थिबा मास्टर माइंड विषय सूचना मिली गंध हेउनथबारु युवपीढ़ी और संभ्रांत परिवार पिला एहाकु सेवन करुछन्ते।